नमस्कार दोस्तों, आज हम लेके आए एक प्रेकअप रेड द कफ एक्सपेक्टर। ये ऐसी दवाई है जो खांसी में काम करेगी। जिनकी खांसी जो होती है उनके लिए ये दवाई का काम करेगी। इसमें 3-4 केमिकल है। टर्बिटोलॉन सल्फेट है, गेमसेन है, बोमॉक्सी हाइड्रोक्लोराइड है, मेथनॉल सिरप है। और ये जो है कंपनी जिन्होंने मार्केटेड बाय लुपिन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड है, बम्बई की कंपनी है। बहुत अच्छी कंपनी है। इसका मतलब जो दवाई बनाती है वो लुपिन बहुत ही अच्छी क्वालिटी की दवाई रहती है। ये 24 मंथ यानी 24 महीने की इसकी एक्सपायरी रहती है। तो आप ये दवाई ज़रूर लें। जिनको खांसी की प्रॉब्लम है उनको ये प्रॉब्लम से दूर करने का काम ये दवाई करेगी। और इसके साथ आपको एक मेज़रिंग कप मिलता है, छोटा सा ढक्कन मिलता है जिस पे मेज़र करने के लिए, मापने के लिए आपको ये 4 नंबर दिए रहते हैं। 2.5 ml का दिया रहता है, 5 ml, 7.5 ml और 10 ml का। जैसी खांसी हो उस हिसाब से आपको ये लेना है। दवा डॉक्टर की सलाह से ही लें, क्योंकि ये शेड्यूल एज ड्रग है। तो डॉक्टर ने अगर प्रिस्क्राइब किया है तो भी यही दवाई आपको लेना है। इसकी कीमत है 66 रुपये कीमत है इसकी। 100 ml की बोतल में आता है। लाल कलर की है, दिखने को बहुत अच्छे दिख रहा है लाल कलर। और लेने से पहले इस बोतल को अच्छे से हिला लीजिए तो आपको बहुत अच्छा परिणाम मिलेगा। और ये दवा लेने के बाद 10 मिनट तक पानी नहीं पीना है, जिसकी वजह से आपको ये अच्छा रिज़ल्ट देगी। नहीं तो ये दवाई रिज़ल्ट नहीं देगी। कौन सी भी खांसी की दवाई लेने से पहले पानी पी ले, उसके बाद पानी ना पिए 10 मिनट तक। धन्यवाद दोस्तों, इस दवाई के लिए तो बस इतना ही। आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो शेयर करिए, लाइक करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।